हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज यार हम हाजिर हैं एक नए प्रोडक्ट के साथ। इसमें है मोनो का माइक्रोफोन जो हमने अपनी वीडियोस बनाने के लिए मंगाया है। आज इसको करेंगे अनबॉक्स। ये माइक्रोफोन बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है मेरे लिए। जैसे कि आपको पता है कि मैं एक नया यूट्यूबर हूँ, तो नए यूट्यूबर के लिए एक बेस्ट माइक्रोफोन चाहिए, तो आप ये ले सकते हैं। आप देखिए कैसे ही नॉइस इतनी ज़्यादा आ रही है, बस इसीलिए मैंने ये मंगाया है। आइए इसे खोल कर देखते हैं, फिर टेस्ट करेंगे कि ये कितनी अच्छी वॉइस देता है और इसके अंदर कितनी ज़्यादा नॉइस कैंसिलेशन है। इसी आवाज़ को हम चेक करेंगे कि इसके बाद क्या ये सब आवाज़ें आती हैं। और यार, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और देखते हैं क्या कुछ है इसके अंदर। तो ये है हमारा बॉक्स अमेज़ॉन की तरफ से जो हमने ऑर्डर किया था। ये कितना गंदा है, क्या है ये। तो आज इसे भी हमको एक हाथ से ही अनबॉक्स करना पड़ेगा। एक हाथ से मैं कैमरा पकड़ा हूँ। ट्राइपॉड मैंने मंगाया था तो वो ख़राब निकला, उसको मैंने रिटर्न किया है। अब वो कुछ दिन बाद आएगा, फिर उसके बाद मैं उसको अनबॉक्स करूँगा। ये गाड़ी की आवाज़ जो आ रही है, इसी के लिए मैंने इसको मंगाया है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। कैसे करें ऐसे करते हैं, देखते हैं कैसे बनता है। बड़ा ही मुश्किल होता है एक हाथ से अनबॉक्स करना, बड़ा स्ट्रगलिंग होता है। खुल जा भाई, खुल जा। ये इसके अंदर कुछ कागज की हमारा बिल है और साथ ही ये हमारा गिफ्ट पैकेट। ये मैंने स्पेशली गिफ्ट वाला ऑर्डर किया था कि हमें गिफ्ट वाली पैकेजिंग मिले। आप देख सकते हैं ये कितने का मिला मुझे, 429 रुपये का ये गिफ्ट पैक के साथ। अमेज़ॉन की तरफ से ये क्या लिखा है, इंजॉय योर गिफ्ट फ्रॉम अरमान खान प्रिंस। मैंने अपने आप को खुद ही गिफ्ट किया है और ये मैं इसकी ऐसी तैसी करने जा रहा हूँ। ये मैंने इसको खोल लिया है और आप देख सकते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन। आप वीडियो पॉज करके पढ़ लीजिए। मोनो कंपनी का है ये। चलिए इसको खोलते हैं, देखते हैं क्या है इसके अंदर। ओह नाइस। ये सब क्या है, फालतू चीज़ें हैं सब। हैप्पी, नो नीड मोर हेल्प। ओह वाह, एक हाथ से अनबॉक्स करना बड़ा ही मुश्किल होता है। तो इसकी जो ये केस है, ये बहुत ही गुड क्वालिटी की है। चलिए अपना माइक्रोफोन निकालते हैं बाहर। ओह, ये क्लिप है कॉलर के लिए। ये हमारा माइक, ये सब कचरा करते हैं साइड में। इसको देखते हैं, ये हमारा माइक है। देख सकते हैं इसकी वायर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये माइक को कॉलर में लगाने के लिए क्लिप है जिसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। और एक इस तरह, और ये पिन जो मिलती है ये हमें कैमरे में लगाने के लिए मिलती है। ये कैमरे में नहीं लगेगा, अगर DSLR में लगाना है उसके लिए हमें इसको लगाना पड़ेगा। चलिए इसको टेस्ट करते हैं। एक बात और बता दो दोस्तों, ये हमें 3.55 mm जैक के साथ देखने को मिलता है। तो मेरे फ़ोन में ये जैक नहीं है, मेरे फ़ोन में टाइप सी लगता है, तो मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी टाइप सी डोंगल की। अब आप जो ऑडियो सुन रहे हैं वो इसी माइक्रोफोन की है। आप पता लगा सकते हैं कि इसकी आवाज़ पहले से कितनी बेहतर हुई है कितनी नहीं। अभी तो बाइक वगैरह नहीं निकल रही है, हम वेट करेंगे जब बाइक निकलेगी जब आपको सुनाएंगे। 2000 years later. ये आप सुन सकते हैं बाहर से बाइक निकल रही है। आप लोग कमेंट में बताइए इसकी क्वालिटी कैसी है। मैं भी अभी इसको सुनूंगा, फिर उस हिसाब से मैं डिसीजन लूँगा, आपको बताऊंगा कि ये माइक आपको लेना चाहिए या नहीं। एक बिगिनर यूट्यूबर के लिए ये माइक सही है या फिर हमें किसी और माइक की तरफ जाना चाहिए। तो आप
सुन सकते हैं इसकी आवाज़। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इसकी आवाज़ आपको कैसी लग रही है। ये बाइक की अब आपको सुन सकते हैं कैसी आवाज़ है इसकी। तो यार हमने भी इसकी आवाज़ सुनी और हमें ज़्यादा अच्छा नहीं लगा इसका साउंड, क्योंकि बाहर की नॉइज़ अभी भी इसमें आ रही है। जैसे कि हमने उम्मीद करी थी कि बाहर की आवाज़ें नहीं आएंगी, तो जी हाँ, बाइक बाहर की आवाज़ आती है। तो ये हमारे लिए ज़्यादा अच्छा नहीं है। जो अपने घर के अंदर वीडियो बनाते हैं, जिनके यहाँ बाहर की आवाज़ नहीं आती, उनके लिए परफेक्ट है, वो ले सकते हैं, उनके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नई अनबॉक्सिंग के साथ।